نبی کا حضرت ابوبکر صدیق نے امامت کی پیش اپنی بیٹی کا نکاح نبی سے کر دیا تو ہمیں ابوبکر سے محبت ہونی چاہیے کیونکہ نبی نے اسے محبت کی ہے اور پھر حضرت علی میرے نبی کے رشتے دار خلیفہ چہار میرے نبی نے علی سے محبت کی میرے نبی نے اپنی چھوٹی بیٹی چوتھے نمبر پر اس کا نام حضرت فاطمہ الزہرا ہے چوتھی بیٹی ایک بیٹی حضرت ابو راز کے بعد دوسری بیٹی عثمان بن عفان کے گھر تیسری بیٹی عثمان بن عفان کے گھر چوتھی بیٹی علی بن مرتضیٰ کے گھر میرے نبی نے حضرت علی سے محبت کی حضرت علی میرے نبی کے چچا دار بھائی آپ کے چچا سردار ابوطالب تھے ان کا بیٹا حضرت علی ہے ایک میرے نبی کا چچا دار بھائی ہے ایک میرے نبی کا داماد ہے اور دوسرے لفظوں میں ایک میرے نبی کا بیٹا بھی ہے آپ کہتے ہیں بیٹا کیسے کیونکہ نبی کے تین بیٹے پہلا بیٹا قاسم بچپن میں فوت ہو گیا انہیں دوسرا میرے نبی کا بیٹا عبداللہ وہ بھی بچپن میں فوت ہو گیا انہیں تیسرا میرے نبی کا بیٹا ابراہیم وہ بھی بچپن میں فوت ہو گیا میرے نبی کی چار بیٹیاں زندہ نہیں اور گھر سنبھالنے کے لیے میرے نبی نے حضرت علی کو رکھا ہوا تھا یہ میرے نبی کے بیٹے ہیں کیونکہ اللہ کے نبی نے ان کو اپنے گھر اپنے پاس ذمہ دار بنا رکھا تھا گھر کے سارے کام حضرت علی رضی اللہ عنہ کیا کرتے تھے حضرت علی نے انہیں اپنا انہیں گھر بھی بنا کے دیا اپنا بیٹا بھی بنایا اپنا داماد بھی بنایا اور پھر ان کی شادی کا انتظام بھی سارا میرے نبی نے فرمایا بیٹا نہیں ہوا یہ بیٹا ہے ایک چچا کا بیٹا ایک میرے نبی کا صحابی ایک میرے نبی کا دماغ ایک میرے نبی کا گھر کا نائب جب اللہ کے نبی گھر نہیں ہوتے تو سارے کام حضرت علی کیا کرتے حضرت علی سے اللہ کے نبی نے محبت کی ہمیں بھی محبت کرنی چاہیے حضرت فاطمۃ الزہرا میرے نبی کی بیٹی ہے جس کا نکاح میرے نبی نے حضرت علی سے کرایا بڑی پیاری بیٹی ہے اللہ کی نبی بیٹیوں سے بہت محبت کرتے تھے جب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تشریف لاتی میرے نبی ان کے لیے اپنی چادر بچھا دیتے میرے نبی ان کا استقبال کرتے کھڑے ہو کر اور میرے نبی ان کی پیشانی پر غصہ بھی دیتے سبحان اللہ اتنی محبت کرتے تھے اور جب ان کے بیٹے حسن حسین تشریف لاتے میرے نبی دونوں کندھوں پہ اٹھا لیتے اور یہ فرمایا کرتے تھے ہما ریحان ریحانان پھر جنہ یہ میرے دونوں بیٹے یعنی میرے دوتے جو ہیں یہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں تو ہمیں ان سے محبت ہونی چاہیے صحابہ سے بھی محبت اور آل بیت سے بھی محبت ہونی چاہیے صحابہ سے بھی محبت آل بیت سے بھی
ये मेरे नबी की इतनी प्यारी बेटी है कि हजरत आयशा रज़ी अल्लाह तआला खुद बयान करती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हूबहू जिसकी आवाज़ और जिसकी शक्ल मिलती थी वो हजरत फातिमा थी। जब चलती थी तो ऐसे महसूस होता है जैसे हजरत नबी करीम का है, जब बोलती थी ऐसे महसूस होता था जैसे अल्लाह के नबी बोल रहे हैं। और फिर उनके जो बेटे हजरत हसन है, हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला हजरत हसन को अपने कंधों पे उठा लेते और फरमाते अल्लाह अकबर, फरमाते मुझे अल्लाह की कसम मेरे नबी से पूरी पूरी शक्ल अगर किसी की मिलती है तो वो असल में अली की मिलती है। हजरत हनस हजरत अली रजी अल्लाह पीछे देख रहे होते थे और वो हंसते थे मुस्कराते थे, तो फरमाया इस बेटे की शक्ल जो है वो अल्लाह के नबी से मिलती। बाल मुबारक, कद काठ, रंग रूप, चार धार, ये सब कुछ मिलता है। तो मेरी पहली बात का खुलासा ये है कि जिस से मेरे नबी को मोहब्बत है उस से हमें भी मोहब्बत होनी चाहिए। अल्लाह अकबर। और यही कुरान कह रहा है, इधर उधर की हकैकें, इधर उधर की रवायतें, इधर उधर की दास्तानें, इधर उधर की तारीखी कहानियां कुरान के मुकाबले में हम नहीं मानते, हम नहीं मानते। आप कहेंगे आप क्यों नहीं मानते? इसलिए मेरे दोस्त नहीं मानते, इन किस्सों को, इन कहानियों को, इन हिकायतों को, इन झूठी रवायतों को हम नहीं मानते, क्योंकि हमारे सामने पहले नंबर पर रब का कुरान है, दूसरे नंबर पर मोहम्मद का फरमान है। इससे बढ़कर क्या है? कुछ भी नहीं। और कुरान क्या कहता है? मोहम्मद سیما کن فی وجوہ کے
लेकिन हमने फर्क पर आगे गए तो और है।
जिसको मेरे नबी ने अपना घर दे दिया, इससे बरकत क्या है?
पूछा गया कि सहाबे किराम के बारे में आप क्या कहते हैं। हजरत अली रजी अल्लाह तआला की आंखों में आंसू आ गए, कहने लगे मुशरिक पड़े, मुझे पहले आने वाले ईमान लाने वाले दर्जे पाने वाले नबी का साथ देने वालों के मुतल्लिक पूछते हो, हजरत अली की आंखों में आंसू आ गए, कहने लगे अल्लाह के अल्लाह की कसम उनके बारे में मुझसे पूछते हो, फिरौन किया फिरौन पर फिरौन के साथी और नबी के साथी कभी बराबर नहीं हो सकते। नबी का साथी अबू बकर सिद्दीक है, अबू बकर तो वो मेरे नबी का साथी है जिसने मेरे नबी को काफिरों के शिकंजे से छुड़ाया, मेरे नबी को काफिरों के शिकंजे से छुड़ाया, मेरे नबी को मेरे नबी की खातिर कार में गए और दुआएं करते हैं या अल्लाह मेरी खैर है, मेरे नबी को महफूज रखा। अब बकर के बारे में पूछते हो, अब बकर ने मेरे नबी के बारे में काफिरों से मार खाई, लोग लुहान हो गए, लोगों ने आकर पूछा अब बकर किस लिए मारा गया है, इसलिए कि तू नबी का साथी है, नबी का साथ छोड़ दे। हजरत सिद्दीक अकबर ने कहा सारा जमाना छोड़ सकता हूं, मोहम्मद की मोहब्बत नहीं छोड़ सकता। हजरत अली फरमाने लगे ये बहुत बड़ी किताब है और तफसीर भी है, नहजुल बलागा में भी है और इसी तरह ये मुस्तदरक हाकिम में भी ये हदीस है। हजरत अली से हजरत अली कहते हैं कि मुझसे अबू बकर के बारे में पूछते हो, अल्लाह की कसम अबू बकर ने नबी के लिए बड़ी मांग है, सब इस्तकलाम का दामन नहीं छोड़ा अबू बकर जिद्दी, इतनी मांग खाई अबू बकर ने अल्लाह। फिर जब मार खाई तो लोगों ने कहा अबू बकर तू तो शहर का बड़ा ताजर है, बड़ा मुअज्जज है, नबी का साथ छोड़ दे, तुझे तो नबी की खातिर बड़ी बड़ी मारें पड़ी है, नबी की खातिर तेरा कारोबार तबाह बर्बाद हो गया है। हजरत सिद्दीक अकबर फरमाते हैं मैं सारा जमाना छोड़ देता हूं, मोहम्मद की मोहब्बत नहीं छोड़ सकता। अल्लाह फिर अगली बात सुन लो और ईमान ताजा हो जाएगा, बड़ी अजीब व गरीब बात है। अगली बात यह है हजरत सिद्दीक अकबर से अल्लाह नबी के साथ में तेरे साथ जो कुछ हुआ है इसका हाल क्या है, अब इसका मुतबादल क्या है। हजरत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु पर मेरे नबी की मोहब्बत मेरे नबी का प्यार देख लो, हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बयान फरमाते हैं नबी को जड़िया
ऐसा तरीका क्या है? तो मुझे अबू बकर के बारे में पूछते। अब अबू बकर में बड़ी शान, बड़े मकान, अल्लाह अकबर कर दिया। हजरत अबू बकर रजी अल्लाह तआला की बीवी हजरत अस्मा, हजरत अस्मा बिन्त उमैश, हजरत अबू बकर सिद्दीक की बीवी हजरत आयशा सिद्दीक रजी अल्लाह तआला की वालिदा, जब हजरत फातिमा बीमार हुई, उनकी दिमाग आए और बीमार उसी अबू बकर सिद्दीक की बीवी ने की, और जब हजरत फातिमा दुनिया से रुखसत हुई, चौं तारीख पर कहते हैं तो उस वक्त हजरत फातिमा रजी अल्लाह तुम आपस में लड़ाते हो और कुरान आपस में जोड़ता है। हमारे मुसलमान आपस में लड़ाते हैं, कुरान को आपस में जोड़ता है। Hari sunnah ini pun
जिंदगी में शादी का इरादा किया अबू जहल की बेटी से। इस्लाम में दूसरी तीसरी चौथी शादी क्या है, इसमें यह भी सोच लो अल्लाह के नबी ने मना नहीं किया, अदर अली को मना नहीं किया कि दूसरी शादी ना करो, सिर्फ इतना कहा एक निकाह के अंदर एक घर के अंदर काफिर की बेटी नबी की बेटी ये जमा नहीं हो सकती, ये मुझे तकलीफ है। इसलिए एक काफिर की बेटी है एक नबी की बेटी है, इससे हजरत अली भी परेशान हो गए। दो बीवियां हैं एक काफिर की बेटी एक नबी की बेटी एक निकाह है, तो हजरत अली भी तंग हो गए, किसी माने किसी नाम माने, और हजरत अली कौन है, मेरे नबी का बेटा है, क्योंकि आपने उसको अपने घर में पाला, अपना घर दिया, अपनी बेटी दी, अपना सारा साधो सामान दिया, और अल्लाह ने हजरत अली को ईमान की दौलत भी दी, समझो मेरे नबी का बेटा है। तो बेटा जब परेशान होगा तो अल्लाह के नबी को एहसास नहीं होना चाहिए, अल्लाह के नबी को एहसास था, इस तरह फरमाया तंग होगा परेशान होगा और मैं भी परेशान होगा, काफिर की बेटी और नबी की बेटी। फिर आपने फरमाया जिसने फातिमा को तकरीर दी उसने मोहम्मद को तकरीर दी, फिर हजरत अली ने कहा कि ये तो मां का बहुत नुकसान है, फिर रुकने, फिर हजरत फातिमा की वफात के बाद उन्होंने शादियां की कई शादियां, अल्लाह ने वो रात में अब जब दूसरी शादी में पहला बेटा पैदा हुआ कौन हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पहला बेटा दिया दूसरी बीवी से, उसका नाम रखा अबू बकर सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। भला कोई अपने दुश्मन का नाम अपने बेटे का नाम रखता है, पहला बेटा उसका नाम अबू बकर, दूसरा काफी देर हो गए
हजरत अली रजी अल्लाह ने कंबल पहना हुआ है और कंबल बड़ा ही महंगा बचा है, बड़ा ही महंगा। लोगों ने कहा अली कंबल उतार दो, मैला हो गया पुराना। और मैं मैंने उतारा, मैंने उतारा, कहा पता क्या है? कहने लगे यही तो कंबल है जो कंबल में उम्र रजी अल्लाह انشاءاللہ اللہ نے موقع دیا اسی موضوع پر پھر گفتگو کرنے کی کوشش کریں۔